ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਹਿਮਾਚਲ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅਨੁਵੀਰ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਆ ਬੁਲੇਟਿਨ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਬੁਲੇਟਿਨ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਚੋਣ ਰਣਨੀਤੀਕਾਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਕਿਸ਼ੋਰ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦਰਅਸਲ ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਕਿਸ਼ੋਰ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਸੂਤਰਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਤੋਂ ਇਹ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ ਹੁਣ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਮਿਸ਼ਨ 2024 ਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਕਿਸ਼ੋਰ ਕਾਂਗਰਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ते कांग्रेस दे विच प्रशांत किशोर की भूमिका सियासी सलाहकार वजो हो सकती है। हम दस दिए कि सूत्रों के वल तो वड्डी खबर सामने आई है प्रशांत किशोर 2024 मिशन के लिए कांग्रेस दे विच शामिल हो सकते हैं। सियासी सलाहकार वजो उन्हां दी कांग्रेस विच नियुक्ति हो सकती है। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿਵਾਦ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਘਰ ਅਹਿਮ ਬੈਠਕ ਹੋਈ। ਬੈਠਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਿਯੰਕਾ ਗਾਂਧੀ ਤੇ ਹਰੀਸ਼ ਰਾਵਤ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਮੀਟਿੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸੇ ਵੀ ਆਗੂ ਨੇ ਮੀਡੀਆ ਨਾਲ ਕੋਈ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਪਰ ਸੂਤਰਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੋਂ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਕਲੇਸ਼ ਦਾ ਜਲਦ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਕਲੇਸ਼ ਨੂੰ ਸੁਲਝਾਉਣ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਲਗਾਤਾਰ ਜਾਰੀ ਨੇ ਤੇ ਹਾਈਕਮਾਨ ਵੀ ਕਲੇਸ਼ ਨੂੰ ਸੁਲਝਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁਟਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਕਦੇ ਮੰਤਰੀਆਂ ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਤੇ ਕਦੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਅਤੇ ਕਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਮੀਦ ਇਹ ਲਗਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਕਲੇਸ਼ ਨੂੰ ਸੁਲਝਾਉਣ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਸੰਬੰਧੀ ਜਲਦੀ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਫੈਸਲਾ ਜਾਂ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਹਰੀਸ਼ ਰਾਵਤ ਦਾ ਬਿਆਨ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਕਲੇਸ਼ ਜਲਦੀ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਦਰਅਸਲ 2,85,000 ਖੇਤ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਰਹਿਤ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮੁਆਫ਼ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੇ 590 ਕਰੋੜ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮੁਆਫ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ 20 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਸੂਬਾ ਪੱਧਰੀ ਸਮਾਗਮ ਕਰਕੇ ਚੈੱਕ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ 2,85,000 ਖੇਤ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਰਹਿਤ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮੁਆਫ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਤੇ ਇਹ ਰਾਸ਼ੀ 590 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੈ। ਅੱਜ 3.25 ਲੱਖ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਕਰਜ਼ੇ ਮਾਫ਼ ਹੋਏ ਆ ਤੇ 600 ਕਰੋੜ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦੀ ਇਹ ਰਾਸ਼ੀ ਰੱਖੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਨਣ ਮਨਾਰਾ ਬਣੇ ਨੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ। ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਬਾਂਹ ਫੜੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਕਰਜ਼ੇ 1-2 ਕਰੋੜ ਨਹੀਂ 600 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਇਹ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਮਾਫ਼ ਹੋਇਆ ਔਰ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਭਾਈ। ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਨੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਕੇ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਦਰਅਸਲ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਨੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚੁੰਨੀ ਨੂੰ 7 ਦਿਨਾਂ ਲਈ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਦਰਅਸਲ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਚੁੰਨੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਸਿਆਸੀ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀਆਂ ਕਾਰਨ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਸਖ਼ਤ ਕਦਮ ਚੁੱਕਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚੁੰਨੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਟੈਂਡ ਤੇ ਅਜੇ ਵੀ ਕਾਇਮ ਨੇ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਮੋਰਚਾ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ। ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਹਿਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਉਹ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਕੰਡੈਮ ਕਰਦੇ ਰਹੇ, ਉਹ ਫਿਰ ਬਿਆਨ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ। ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਕਾਰਵਾਈ ਲਈ ਅਸੀਂ 7 ਦਿਨ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਸਪੈਂਡ ਕੀਤਾ ਔਰ 7 ਦਿਨ ਉਹ ਕੋਈ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਣਗੇ, ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਣਗੇ। ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲਾਈ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਨੂੰ ਜਬਰਨ ਨਹੀਂ ਰੋਕਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਹਾਂ, उनकी विचारधारा अलग हो सकती है, तीसरे की विचारधारा अलग हो सकती है, चौथे की विचारधारा अलग हो सकती है। विचारधारा के ऊपर किसी को निष्कासित करना बिल्कुल गलत है। फिर भी उन्होंने जो फैसला किया है कोई बात नहीं, मेरा स्टैंड वही रहेगा कि हाँ मिशन पंजाब चलाना चाहिए और पंजाब के अंदर जो है जो आंदोलनकारी लोग हैं, जो ईमानदार लोग हैं, जो अच्छे लोग हैं, उनको मजदूरों को किसानों को छोटे दुकानदारों को इनको अपनी सरकार बनानी चाहिए और परंपरागत पार्टियों को हराना चाहिए। ते हुण तुहानूं गुरनाम सिंह चुन्नी दे सियासी अते विवादित बयान सुनाउंदे आ जो बीते दिनां तों लगातार दिंदे आ रहे ने। अगर वो पंजाब में चुनाव में उतर जाएं और पंजाब की सत्ता अपने हाथ में ले लें, अगर हम पंजाब में एक सैंपल तैयार कर दें, अगर हम पंजाब में एक सैंपल एक मॉडल तैयार कर दें कि हाँ सरकार तो ऐसे चलती है, हाँ क्या कायदे कानून तो ये होने चाहिए, हाँ
जो व्यवस्था है वो ऐसी होनी चाहिए कि सैंपल हम पंजाब से दें। मैंने ये कहा है कि आप लोग जो पंजाब की जथेबंदियां उनको सबसे पहले अगत उन्हीं को लगना चाहिए। मैं पंजाब मॉडल मिशन पंजाब, मिशन पंजाब के जनता का राज जनता के पास, ना कि जनता का राज कारपोरेट के पास। अगर जनता के ऊपर कारपोरेट राज करेगा तो कारपोरेट अपने पक्ष के कानून बनाएगा, अगर रिक्शे वाला राज करेगा तो रिक्शे वाला अपने पक्ष के कानून बनाएगा। भाई हम राज में हिस्सा ही नहीं है हमारा, 65% वोट के मालिक और किनारे होके बैठ के पर लोकतंत्र का बाढ़ में गया। अरे भाई अगर हमारी वोट है तो उसका प्रयोग करिए, अपने घर में माल है और हम कंगाल हैं। तो श्रोमणी अकाली दल के प्रधान सुखबीर सिंह बादल ने नवे खेत बिरादरां के विरुद्ध संघर्ष कर रहे किसानों को सलाम किया है ते सोशल मीडिया ते लिखा है कि मैं उन्होंने उत्साह को नमन करता, साडे किसानों की इच्छा अटूट है, उन्होंने भयानक गर्मी सर्दी और मीह का सामना करना पिया है, उन्होंने टीचा पक्का है तो वह नहीं चुकणगे। उन्होंने केंद्र सरकार को खेती कानून रद्द करने की उन्होंने मुड़ विचार करने की अपील भी की है। ज्ञानी हरप्रीत सिंह दे सवाल तो बाद SPS परमार ने अपना प्रतिक्रम दिता है। उन्होंने कहा है कि बेदबी दे मामले दे विच हाले डेरा मुखी नू क्लीन चिट नहीं दिती गई, इस मामले दे विच हाले भी जांच जारी है। दस दिए कि अकाल तख्त दे जथेदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह ने सवाल चुके सन कि बेदबी मामले दे विच डेरा मुखी नू क्लीन चिट किवें मिल गई, पर SPS परमार ने कहा है कि डेरा मुखी नू क्लीन चिट नहीं मिली ते जांच अजे भी जारी है। बेदबी मामले दे विच जिथे जांच जारी है उथे सियासत भी खूब हो रही है। SIT लगातार पुछगिछ कर रही है पर सियासी रंगत भी खूब दिती जा रही है कि बेदबी ते सचमुच सियासत हो रही है, क्योंकि SIT ते सवाल चुके जा रहे हैं। सरकारी नुमाइंदे दा की कहना है इस सब जानने लई वेखो साडी खास रिपोर्ट। पावन गुरु ग्रंथ साहिब दीआं बेदबीआं दा सिलसिला जिथे रुकण दा नां नहीं लै रहा उथे सियासत भी लगातार जा रही है। बरगाणी बुरजवार सिंह वाला गुरुसर मलके विच होईयां बेदबियां तो बाद कई जांचां कई कमिशन बिठाए गए। कुछ समा पहला IG SPS परमार की अगवाई विच पंजाब की कैप्टन सरकार ने सिट का गठन किया, जिसने मुड़ तो तारा डेरा सच्चा सौदा नाल जोड़नियां शुरू कीतियां। हालांकि 6 डेरा प्रेमी की गिरफ्तारी हुई, फरीदकोट की अदालत विच 6 खिलाफ चलान भी पेश किया गया, जिस तो बाद जथेदार श्री अकाल तख्त साहब ज्ञानी हरप्रीत सिंह का बयान सामने आया कि चलान विचों डेरा सिरसा मुखी गुरमीत सिंह राम रहीम का नाम कट दिता गया, जिसते तिखा इतराज प्रकट किया गया। 2022 का जो इलेक्शन है वो ही माइलेज लैन का जोड़ा है एक तरीका है, क्योंकि वह डेरे का एक वोट बैंक हैगा, उस वोट बैंक के उत्ते सारिया पार्टिया की नज़र हैगी है, तो सारिया पार्टियां उस वोट बैंक को कैश करना चाहदिया। ज्ञानी हरप्रीत सिंह ने समूह सियासी जमातों को ताड़ना की है, उसी बेदबी के मुद्दे से पंजाब पुलिस की सिट से सवाल खड़े किए हैं। तो एक ही मंदभागी गल है कि चुप चाप जाके जड़ा कल उदा चलान पेश किया जाता तो उदा ना ही गायब कर दिता जाता सौदे साहब का, फिर जे ना वो शामिल नहीं सी फिर धारा जी 63 नंबर FIR है वो दर्ज होया महिंद्रपाल बिट्टू के जोड़ा बयान के आधार के उत्ते ना जोड़ा यदा दर्ज होया इन्हू चुप चपी तो बाहर क्ढण का कारण तो दस्या जाए, सैट दसे तो सही कि यदा ना असी क्यों क्ढिया बाहर। हालांकि इन्होंने खबरों विचाले SPS परमार का भी बयान सामने आया। सिट मुखी ने कहा कि बेदबी मामले में डेरा मुखी गुरमीत सिंह राम रहीम को क्लीन चिट नहीं दी गई, बेदबी के मुद्दे से जांच लगातार जारी है। जथेदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह के बयान ने वड्डी चर्चा छेड़ी, उथी हरियाणा सिख गुरद्वारा कमेटी के प्रधान बलजीत सिंह दादूवाल ने अफसरों की भूमिका की बजाय सरकार की भूमिका से सवाल खड़े किए। सानू जो शक आ तो सरकार की, क्योंकि वो नोटा वोटा की राजनीति सरकार कर दी, पेल बादल सरकार वोटा की राजनीति कर रही सी, हम कैप्टन सरकार जी वोट बैंक जी बची खुची है डेरे सरसे की वो झाक रख के इंसाफ नहीं देना चाहती। उसी विरोधी धिरां ने भी पंजाब की सरकार से बेदबी मुद्दे से निशाना साध्या। दोनों ही सरकार चाहे वह पिछली सरकार से चाहे ये सरकार है एको ही थाली के चट्टे बट्टे ने, एको सिक्के के दो पहलू ने, जिंद वजह करके अज 6 साल बीत जाने के बावजूद भी पतनाला उत्थे दा उत्थे ते हजे तक दोषियों को सज़ा जी नहीं दी गई हैगी। बुरज जवाहर सिंह वाला बरगाड़ी केस ये सारे जी इन्वेस्टिगेशन चल रही है, 3 SIT बनी हुई हैं, कितने भी डेरा राम रहीम को किसी तरह की कोई क्लीन चिट नहीं दी गई। मैं बेनती करूँगा जथेदार साहब को कि जथेदार साहब तुम साढ़े सर्वोत्तम हो, तो सिख पंथ बहुत माण इज्जत करता है,
कोई भी बयान देने तो पहला उदे जिहड़े तथ्य ने उन्होंने स्पष्ट कर लिया करो। हुण तक हुई जांचां ते ज्ञानी हरप्रीत सिंह ने सवाल चुके कि सिट वालों एफ आई आर नंबर 128 विच डेरा मुखी नूं शामिल ना करना एक वड्डी साजिश है कि 2022 दी विधानसभा चोणां च सरकार की लाह खटना चाहुंदी है। तमाम सवालात जथेदार ने खड़े कीते ने क्योंकि मंग डेरा मुखी दे प्रोडक्शन फ्रंट दी कीती जा रही है। ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया। पंजाब यूथ कांग्रेस के प्रधान अमरिंदर ढिल्लों ने जी पंजाब हरियाणा हिमाचल के नाल खास गलबात की। उन्होंने कहा कि माइनिंग विभाग विधानसभा स्पीकर मिल सकता है, इस नाल उन्होंने नौजवानों भी मौके दिए जाने की गल आखी है। पंजाब सरकार दे विच लगातार रीशफलिंग दी गल्लां सामने आ रही हैं। पिछले 26 दिनों तो एक भी कैबिनेट मीटिंग जिहड़ी कि नहीं हुई है। साडे नाल मौजूद ने बरिंदर ढिल्लो जी, जिहड़े यूथ विंग दे प्रेजिडेंट ने। सर, जेकर गल की जाए रीशफलिंग दी गल्लां सामने आ रही हैं तो तुसीं की सोचते हो कि जेकर अहुदे देने है तो यूथ नूं भी कोई जिम्मेदारियां देनी चाहिए, क्योंकि यूथ काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है। यूथ कांग्रेस दे विच तुहाडे नाल काफ़ी ਵੱਡਾ ਯੂਥ ਦਾ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਇੱਕ, ਤੇ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ? ਬਿਲਕੁਲ, ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕੈਬਨਿਟ 'ਚ ਮੌਕਾ ਵਾ ਇੱਕ ਵੀ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਕੈਬਨਿਟ ਰੀਸ਼ਫਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਤੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੌਕਾ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਔਰ ਨਵੇਂ ਜੁਝਾਰੂ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਵਾਲੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੈਅ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦੇ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਔਰ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਵੀ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਸੋ ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਰੀਸ਼ਫਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਤੇ ਬੜੇ ਸਾਡੇ ਜੁਝਾਰੂ ਔਰ ਵਧੀਆ ਨੌਜਵਾਨ ਲੀਡਰ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਲੱਗਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵਕਤ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਾਫੀ ਖਰਾਬ ਹੈ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ, ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੰਦਰੂਨੀ ਕਲੇਸ਼ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੇਕਰ ਨਵੇਂ ਚਿਹਰੇ ਖੜੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭਰੋਸਾ ਹੁਣ ਚਾਹੇ ਨਵੇਂ ਚਿਹਰਿਆਂ 'ਤੇ ਕਰਨਗੇ, ਯੰਗਸਟਰਸ 'ਤੇ ਕਰਨਗੇ? ਦੇਖੋ, ਨੌਜਵਾਨ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਵਰਗ ਆ, 60% ਦੀ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਉਹ ਅੰਡਰ 40 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨ ਵਧੀਆ ਰਿਲੇਟ ਕਰਦੇ ਆ ਹਰ ਟਾਈਮ। ਕਾਸਟ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਫਿਕਸ ਕਰਨ ਦੇ ਕਾਰਨ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਕਾਸਟ ਹੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵਰਗ ਆ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਾ, ਇੱਕ ਸੈਕਸ਼ਨ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਡੀ ਕਾਸਟ ਨੌਜਵਾਨੀ ਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ। ਔਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਮੌਕਾ ਦਿਓਗੇ ਉਨਾ ਇੱਕ ਬੈਟਰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਜਾਊਗਾ। ਅਤੇ ਖਾਸ ਕਰ ਜੇਕਰ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜੇਕਰ PPCC ਪ੍ਰਧਾਨ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਖੜੇ ਰਹੋਗੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦੇ? ਦੇਖੋ, ਜਦੋਂ ਪਾਰਟੀ ਇੱਕ ਫੈਸਲਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ, ਤਾਂ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਇਲ ਬੰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਨਗੇ। ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇੱਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਆਈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜੋ ਸੋਨੀਆ ਜੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਗੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋਣਗੇ। ਜਦੋਂ ਲੀਡਰ ਸਾਰੇ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਮਤਲਬ ਹਾਲੇ ਉਭਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਯੂਥ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਦਾ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਲ ਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਵਾਂ, ਔਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੋ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਇੱਕ ਫੈਸਲਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਜੋ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ। ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਰਾਹੁਲ ਜੀ ਔਰ ਸੋਨੀਆ ਜੀ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਮੰਨ ਰਿਹਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸਭ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ। ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਧਰਮਵੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਅਨਮੋਲ ਗੁਲਾਟੀ, ਜੀ ਮੀਡੀਆ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ। ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਟਵੀਟ ਤੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਵਿਰੋਧੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਿੱਧੂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਨੇ ਪਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਵਿਰੋਧੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਉਹ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਮੇ ਹੈ ਸਰ। ਨਹੀਂ ਦੇਖੀਏ, ਮੁਝੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਆਜ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਇਤਨਾ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਵਿਪਕਸ਼ੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵੀ ਹਮਾਰੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਵਿਪਕਸ਼ੀ ਨੇਤਾ ਵੀ ਹਮਾਰੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਸੋ ਵਨ ਫੀਲਸ ਇਨਕਰੇਜਡ ਅਬਾਊਟ ਇਟ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਅਨਿਲ ਵਿਜ ਨੇ ਨਸੀਹਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਵਾਰ ਵਾਰ ਪਾਰਟੀਆਂ ਬਦਲ ਕੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨਾ ਖਰਾਬ ਕਰੋ। ਵਿਜ ਨੇ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਸਲਾਹ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਟਵੀਟ ਕਰਕੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਨਿਲ ਵਿਜ ਨੇ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਸਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ, ਸਿੱਧੂ ਕੌਣ ਸੀ ਪਾਰਟੀ ਮੇਂ ਜਾਏਗਾ ਕੌਣ ਸੀ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਉਸਕਾ ਵਿਅਕਤੀਗਤ ਮਾਮਲਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੀ ਉਸ ਕੋ ਰਾਏ ਆ ਕਿ ਉਹ ਬਾਰ ਬਾਰ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪਾਰਟੀਆਂ ਮੇਂ ਜਾ ਕੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਕੋ ਖਰਾਬ ਨਾ ਕਰੇ, ਅੱਛਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਅਲੱਗ ਸੇ ਹੀ ਪਾਰਟੀ ਬਣਾ ਲਵੇ। ਕੋਰੋਨਾ ਮਹਾਮਾਰੀ ਕਾਰਨ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੋਂ ਦੂਰੀ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਲਈ ਸਿੱਖਿਆ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ। ਦਰਅਸਲ ਸਿੱਖਿਆ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਮਾਨਸਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਲੰਗਰ ਯੋਜਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿਭਿੰਨ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਇਸ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੇ ਲਈ ਸਿਲੇਬਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ।
कोरोना महामारी के कारण पढ़ाई तो दूरी बना रहे विद्यार्थियों नु पढ़ाई दे नाल जोड़ के रखन लई सिक्ख्या विभाग वल्लों नवे उपराले दी पहल कीती गई है, जिस दे तहत लाइब्रेरी दे विच किताबां दा लंगर लाया जावेगा। इस दे तहत मानसा जिले दे वखरे वखरे सरकारी स्कूलां विच लाइब्रेरी दे विच किताबां दे लंगर दा प्रबंध कीता गया, जिस दे तहत जिले भर दे स्कूलां वल्लों 6वीं तो लैके 9वीं जमात दे विद्यार्थियों नु सिलेबस अते इतिहासक किताबां घर लै जाके पढ़न नु दित्तियां गईयां। इस मौके सिक्ख्या विभाग दे मीडिया कोआर्डीनेटर हरदीप सिद्धू ने की दस्या, सुनो जरा। साडी कोशिश है भी 100% बच्चों नु किताबां दित्तियां जाण। इहदे लई है जी, मैं कल भी गुरु घर सूचना बोली सी, कल शाम नु भी बोली है जी, अज मैं सवेरे भी बोल के आया जी, ते दोबारा एक बार फिर बोलूँगा। बच्चे आ भी बहुत रहे है जी, मापे भी आ रहे है। असीं यह भी कहा भी मापियां नू नाल जे किताब लै जाओ, बच्चे पढ़नगे, मापे पढ़नगे, तां उहदे नाल बच्चों का इंट्रस्ट वधूगा जी। इहदे नाल सानू यह है भी असीं इस मिशन दे विच 100% सफल होवांगे। स्कूलां विच किताबां लैण आ रहे बच्चियां ने सिक्ख्या विभाग दे इस फैसले लई उहनां दा धन्नवाद कीता है, ते कहा कि पिछले काफ़ी समय तो स्कूल बंद होने कारण उन्हां नू लाइब्रेरी तो पढ़न वाली किताबां नहीं मिल रही सी, ते हुण ओह धन्नवाद करदे ने कि इस पहल नाल उन्हां नू समय सिर किताबां मिलणगियां। स्कूल दे विच किताबां दा लंगर लाया गया गा, ते उहदे विच असीं बुक्स लैके जा रहे हां, ते उहनां नाल असीं बहुत सारी जानकारी मिल सकती है। जूम क्लासा लग रही ने, ते असीं अपनी पढ़ाई वाल पढ़ाई कर रहे हाँ। प्रशासन वालों लाइब्रेरी लंगर लगा के सानू साडी रुचि दियां किताबां प्राप्त करके सानू बहुत खुशी हुई है, इसलिए असीं प्रशासन दे बहुत बहुत धन्नवादी हाँ। सिक्ख्या विभाग वालों समय ते कीता गया यह फैसला बच्चियां नू भविख च मदद करेगा, ते उन्हां नू पढ़ाई दे असल महत्व नाल रूबरू करवाउण विच वी वड्डा योगदान देवेगा। सरकार नू समय समय ते एहो जे उपराले करदे रहना चाहिदा है, ता जो समाज ते विद्यार्थी पढ़ाई दी अहमियत नू बखूबी समझण। मानसा तों विनोद गोयल दी रिपोर्ट, जी मीडिया। ते कश्मीर दे विच डल झील दे दिलकश नज़ारे सारियां नू दूर दूर तों खिच लैंदे ने, लेकिन जद गल कीती जावे सहूलत दी तां डल झील च रहण वाले वसनीक वड्डियां मुश्किलां दा सामना करदे ने, क्योंकि पानी दे विच हर सहूलत मिलना संभव नहीं हुंदा। लेकिन मुश्किल पैण ते जो उपराला डल झील दे निवासी ने कीता है, उस नू देख तुसी वी शाबाशी देण तों नहीं रुक पाओगे। कश्मीर दी खूबसूरत डल झील ते तैयार हो रही है एक खास बोट, क्योंकि यह बोट लोकां लई बन रही है जीवन रक्षक। इस बोट ने हुण तक बचाई है 60 तो ज्यादा लोकां दी जान। जी हां, कश्मीर दी मशहूर डल झील ते चलण वाले शिकारे ते एक एम्बुलेंस बनाई गई है। अनोखा कदम डल झील दे ही एक हाउस बोट मालिक ने चुकया है। पीएम मोदी ने मन की बात कार्यक्रम दे विच भी इस एम्बुलेंस बोट दा जिक्र किया सी, तां हुण तुहानू दिखाउणे आ एक खास एम्बुलेंस बोट विस्तार दे नाल। कश्मीर दे प्रसिद्ध डल झील दे चलण वाले शिकारे यानी कि किश्ती दे एम्बुलेंस बनाई गई है। ए अनोखा कदम डल दे ही एक निवासी तारिक अहमद पतलू ने चुकया, जिसने कुछ महीना पहला इस दी लोड़ समझी, क्योंकि कुछ समा पहला ओ कोरोना संक्रमण दा शिकार हो गया सी। तारिक अहमद पतलू दे मुताबक जद ओ संक्रमण दा शिकार होया तां कोई भी उस नू अपनी हाउस बोट दे विच बिठाण दे लई तैयार नहीं सी, तां उस समय हस्पताल जाण दे विच उस नू भारी मुश्किलां दा सामना करना पिया। तद तारिक ने फैसला किया कि ओ एक ऐसी किश्ती बनावेगा जो डल झील दे रहण वाले लोकां लई एम्बुलेंस दा काम करेगी। पेशेंट रहा, एक पॉजिटिव पेशेंट था उस टाइम, तो उस टाइम जो हालात थी वो ये एक डरावना बीमारी थी, सब लोग डरते थे इससे। उस टाइम क्या हुआ था कि मेरे साथ सब ने बाइकआउट किया था, सोशल बाइकआउट, मगर मैं उनको एक दोष नहीं ठहराता हूँ, क्योंकि उस टाइम हालात ऐसी थी। तो वही सोचता था कि काश हमारी यहाँ पे एक एम्बुलेंस हो और जो मेरे साथ हुआ है वो किसी और के साथ ना हो। तारिक ने कुछ लोगों की मदद के नाल एक महीने दे विच ही एम्बुलेंस तैयार कर लेते। तारिक हुण तक 60 तो ज्यादा कोरोना ते होर बीमारियां दे नाल पीड़ित लोगों नू बोट एम्बुलेंस की मदद दे नाल डल झील दे किनारे तक छड़ चुका है। विश्व प्रसिद्ध डल झील में आपने खूबसूरत
कश्तियाँ देखी होंगी, हाउस बोट्स देखे होंगे, लेकिन आज हम पहली बार आपको फ्लोटिंग एम्बुलेंस दिखा रहे हैं। इस वक्त हम उस एम्बुलेंस में बैठे हैं जो वाहिद एकमात्र एम्बुलेंस है जो इस डल लेक की वाटर बॉडी में है। लक्ष्य ये है कि जो कोविड महामारी शुरू हुई, जो तारिक अहमद पतलू है जो इस जिन्होंने एम्बुलेंस बनाई है, वो खुद कोविड महामारी के शिकार हुए, लेकिन उसके बाद जब उन्हें उस वक्त दिक्कत हुई हॉस्पिटल तक पहुंचने के लिए, झील के भीतर से होते हुए उनको जाना पड़ रहा था, उस वक्त उन्होंने जो है ये संकल्प लिया कि वो एक एम्बुलेंस को बनाएंगे और उस सपने को साकार किया। तारिक अहमद के मुताबिक उन्हां दी एम्बुलेंस सर्विस डल लेक ते घूमण आने वाले सारे लोगों लिए उपलब्ध है। इस दे लई ओ कोरोना मरीजा तो सिर्फ 10 रुपए ते होर मरीजा तो 50 रुपए तक चार्ज करदे ने। उन्होंने सरकार तो अपील की है कि फ्लोटिंग एम्बुलेंस दे विच एक डॉक्टर भी मौजूद होना चाहिए, जिस दे नाल संकट दे समय विच जदो फोन आवे तो एम्बुलेंस दे अंदर ही मरीजा दा इलाज हो सके। इसमें मैं डॉक्टर से, ये गवर्नमेंट से अपील करना चाहता हूँ कि मुझे इसमें डॉक्टर दिया जाए, तो जैसे ही किसी घर के अंदर कोई बीमार हो वो मुझे कॉल करे तो हम तुरंत जाके उसको वहीं पे ट्रीट करें, उसको हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि आजकल आपको पता ही है कि कितना प्रॉब्लम होता है हॉस्पिटल जाने में। तो मैं चाहता हूँ वो सुविधा मुझे यहाँ पे चाहिए। तारिक अहमद का कहना है कि अगर वो एक साल दे विच एक मरीज नु भी बचा लेंदे ने तो समझणगे कि उनां दा मिशन पूरा होया। देखिए, अगर मैं साल में एक ही पेशेंट को सेव करूं, मुझे लगता है कि मेरा मिशन कामयाब है। रही बात पीएम नरेंद्र मोदी जी की, उसने ट्वीट किया है ये मन की बात में जो बोला है, मगर अब मैं फिर से ये कहना चाहता हूं कि अगर उस मन की बात से मेरी कम्युनिटी को कोई फ़ायदा होता है तो मैं वेलकम करता हूं। तारिक ने इस शिकारे नु बनाउन दे लई जो ज्यादा तो ज्यादा सामान यूज किता है वो पारंपरिक है, ते जेडे भी सामान एक एम्बुलेंस दे विच होने चाहिए ने वो सारे उपकरण तारिक दी एम्बुलेंस दे विच मौजूद ने, ते डल झील ते जरूरतमंद लोका दे लई एक हेल्पलाइन दी तरह काम आ रही है ए फ्लोटिंग एम्बुलेंस। तारिक अहमद दे मुताबिक वो जल्द ही एक हेल्पलाइन नंबर भी शुरू करनगे ता जो नंबर ते कॉल करदे ही तुरंत मदद मिल सके। डल झील ते आने वाले पर्यटकों लिए भी फ्लोटिंग एम्बुलेंस उपयोगी साबित होगी, क्योंकि जे कोई बीमार होता है तो समय ते उसनु इलाज मिल जाएगा। डल झील ते रहने वाले लोग तारिक अहमद की इस उपलब्धि ते माण महसूस कर रहे ने। हमने कई बार सरकार से, जितने भी सरकारें आई, हमने बहुत डिमांड की थी उनसे, भैया इसमें डिस्पेंसरी डालो। डल लेक में बहुत पॉपुलेशन थी, डल में बहुत पॉपुलेशन अभी भी है, तो किसी ने तवज्जो नहीं दे दिया कि ये भी इंसान यहाँ बसते हैं। ते लोका दा कहना है कि उन्हां नू होर भी एहो जियां एम्बुलेंसां अपनी डल झील ते चाहीदियां ने। डल निवासी चाहते ने कि सरकार भी उन्हां दी मदद करे ता जो पढ़े लिखे डॉक्टर ते मेडिकल असिस्टेंट फ्लोटिंग बोट ते मिल सके, ते नाल ही नाल एम्बुलेंस भी जरूरतमंदा दे लई कारगर साबित होवे। श्रीनगर तो खालिद हुसैन दी रिपोर्ट, जी मीडिया।